हेलो फ्रेंड्स, आज है डे 3 30 डेज 30 वीडियो चैलेंज का और ये है समर प्लांट्स का बहुत ही खूबसूरत एग्जाम्पल सदाबहार या फिर पिंकविलिया। ये एज नेम सजेस्ट ये हमेशा सदाबहार हमेशा हरा भरा रहता है। आप देख सकते हैं इसके बहुत सारे कलर आते हैं। मेरे पास ये एक पिंक है और यहाँ पे पिंक के साथ वाइट का शेड वाला है। इसमें अंदर में वाइट है, प्योर वाइट भी कलर है और भी कलर आते हैं, हाइब्रिड्स आते हैं। तो ये बहुत ही खूबसूरत पेड़ है गर्मियों में लगाने के लिए। ये काफ़ी अच्छा होता है, तो आप भी लगाइए सदाबहार का पेड़। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।